तो हाँ भाई, राम राम सारे भाई है ना, जय गौ माता की। तो अपने जो कि मैं एमजे मोबाइल है रोहतक में, मनोज जुलाना की, उस पर दिल्ली था आधे रेटा में, 50% रेटा में मोबाइल रिपेयर होने लगी है। तो और बाकी भाई मनोज बताओगा। तो भाई सभी भाइयों को राम राम भाई, जय श्री श्याम। तो भाई सारे भाइयों को बहुत बड़ी खुशखबरी है, अपने पास भाई 50% रेटों में भाई रिपेयरिंग स्टार्ट कर दी है एमजे मोबाइल रोहतक पर भाई। और पुराने फोनों का तो पता है भाई, अपनी टक्कर में कोई नहीं है आज के दिन। ऐसे रेट दे देंगे कोई सोच भी नहीं सकता भाई। तो सारे भाई ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर दो और अपने पेज को सारे भाई फॉलो कर दो भाई।